बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, यहाँ पर आपको सूबा सिंध के बड़े शहर कराची के मौसम के हवाले से बड़ी अहम अपडेट से आगाह करूँगा और आपको बताऊँगा कि आज और आने वाले दिनों में कराची का मौसम कैसा रहेगा। महकमा मौसमियात और मौसमियाती मॉडल की ताज़ा तरीन रिपोर्ट पेश खिदमत है। नाजरीन, तफसीलात में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि मौसम की ताज़ा तरीन अपडेट से लम्हा ब लम्हा बाखबर रहने के लिए बराए मेहरबानी हमारे चैनल वेदर इन्फो को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। बहुत शुक्रिया। कराची वालों हो जो तैयार, महकमा मौसमियात की बहुत बड़ी पेशगोई आ चुकी है। नाजरीन, कराची के अंदर मौसम तब्दील हो चुका है। कराची में पिछले 2 रोज़ से इक्का दुक्का मकामात पर रिमझिम का सिलसिला जारी हो चुका है और सर्दियों में भी शदीद इजाफा देखने को मिला है और महकमा मौसमियात ने आने वाले दिनों के लिए पेशगोई कर दी है। नाजरीन, आपको बताते चलें कि मगरबी हवाओं की वजह से एक ज़बरदस्त पहल जो है ना कराची के अंदर दाखिल होने वाला है बारिशों का, और आने वाले टाइम में कराची के अंदर बारिशों की शिद्दत में और इजाफा देखने को मिलेगा। नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें कि कराची के तकरीबन 80% इलाकों में जो है ना मौसम सर्द हो चुका है। 20% ऐसे इलाके हैं जिनमें अभी तक बारिश का नामो निशान नहीं है। आने वाले दिनों में कराची के अंदर 100% इलाकों में जो है ना बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। और नाज़रीन, महकमा मौसमियात ने यह भी पेशगोई की थी कि कल और रात जो बारिश हुई है उसकी पेशगोई महकमा मौसमियात ने पहले ही कर दी थी, लेकिन आज महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन पेशगोई ये आई है कि 3 दिन तक मुसलसल लगातार कराची के अंदर बारिशों का सिलसिला जारी रहने वाला है। बस ज़्यादा से ज़्यादा एहतियात करें। जैसे जैसे अपडेट्स आती रहेगी आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप देखते रहिए वेदर इन्फो।